अबे टकला गर्म नहीं हो रहा क्या धुपड़े में खड़े रह के? हाँ नहीं तो यार साइड में खड़ा नहीं रहना होगा इनसे। तो ठीक है शुरू करते भाई अपना यहाँ पे जो भी तामझाम है। ओके तो यहाँ से शुरू करते 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 2 hours later. ऑलराइट तो भाई बेस तो ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट होने वाला है। एंड ये देखो भाई तुम इन विलेजर्स को देखो, ये बिल्कुल मेरे गांव के लोगों की तरह है। जेसीबी आई नहीं, ये लोग पहले आके बैठ जाएंगे देखने के लिए और ऊपर से गालियां अलग देंगे भाई जेसीबी वाले को कि काम नहीं कर रहा ठीक से। Click here to watch full video now.